ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। बंदौ गुरुपद पदम पदम परागा सुरचि सुवास सरसि अनुरागा। अमिये मुर में चूरन चारु समन सकल बबरूज परिवारु। मैं गुरु महाराज के चरण कमलों की वंदना करता हूँ, जो सुरुचि रुचि के अनुसार सुगंध तथा अनुराग रूपी रस से पूर्ण है। वह अमर मूल संजीवनी जड़ी वो सुंदर चूर्ण है, जो संपूर्ण भवरोगों के परिवार को नाश करने वाले हैं। को मैं वंदना करते हुए आज का अपना रामायण का जो हम प्रकल्प लेके चले हैं उसको शुरू करेंगे। तो मैं कुछ जानकारी देना चाहता हूँ कि रामायण क्यों हमारे संसार में जन्म लिया। रामायण तो बात यह है कि त्रेता युग की बात है। भारत में अच्छे विचार वाले ऋषि मुनि आश्रमों में रहते थे। वहीं कुछ स्वार्थी और लालची लोग भी थे। उनके पास बहुत अधिक धन था, सोने के बहुत सारे भंडार थे, फिर भी वे संतुष्ट नहीं थे अपने जीवन में। उनकी भौतिक इच्छाओं का कहीं अंत नहीं था। वे जंगल के इन तपस्वियों को शांत और ईश्वर की भक्ति से भरा जीवन देखकर हमेशा अप्रसन्न रहते थे। वे हमेशा इन तपस्वियों को यज्ञ, दान, तपस्या जैसे पुण्य कार्य, आध्यात्मिक साधना तथा शोध में बाधा डालते थे, और ये बाधा बड़ी कष्टदायक होती थी। वे हमेशा हिंसा करते थे, इसलिए राक्षस कहलाते थे। इन अधर्मी राक्षसों का कोई विरोध नहीं कर सकता था, क्योंकि उनका राजा कौन था? लंका का महाशक्तिशाली राक्षस रावण था। उसके पास बहुत प्रकार की शक्तियां थी, इसलिए ऋषि संस्कृति को बड़ा खतरा उत्पन्न हो गया था। सारे लोग राक्षसों के कष्ट से बचने के लिए और धर्म की रक्षा के लिए भगवान से प्रार्थना करने लगे। अपने भक्तों को कष्ट में देखकर भगवान ने पृथ्वी पर जन्म लेने का निश्चय किया। तो हम इस प्रसंग को अब कल से चालू करेंगे। ये अपनी रामायण का पहला आज हमने चौपाई सुनाई थी। अब हम आज के लिए सकारात्मक चिंतन करते हैं जीवन के लिए। तो समय इंसान को सफल नहीं बनाता, समय को सही इस्तेमाल करने वाला ही इंसान को सफल बनाता है। पत्थर में एक कमी है कि वो पिघलता नहीं, लेकिन यही उसकी खूबी है कि वो बदलता भी नहीं। आस्था और प्रार्थना दोनों अदृश्य हैं, लेकिन ये असंभव को भी संभव कर देती हैं। भक्तों, श्री कृष्ण कहते हैं, सब्र करना सीख लो, क्योंकि अब भी तुम्हारा ये वक्त आएगा तो बिना मांगे सब मिल जाएगा। कहीं का किया तो कहीं अवश्य मिलता है। जो करना है आज कर लो, कल तो खुद कल के इंतजार में है। वैभव, लालच, पाप और धन। गीता में लिखा है, जब भक्ति में मन लगने लगे तो समझ लेना आपने भगवान को नहीं, भगवान ने आपको चुना है। श्री राम। भक्तों, थोड़ी सी स्वास्थ्य पर भी चर्चा कर लेते हैं। जब खांसी ज्वर के साथ आए तब हमें कम से कम 6 से 8 पत्ते तुलसी के लेने चाहिए, और उनका रस निकालकर थोड़ा सा अदरक लेंगे, उसका रस निकालकर दोनों को एक चम्मच में आपस में मिक्स कर देंगे। फिर उससे शहद के साथ हम नियमित 6 दिन लेंगे, और सुबह और शाम जी पर रखकर चाटेंगे, तो आपको जो खांसी है वो दूर हो जाएगी और बुखार भी साथ साथ चला जाएगा। ये भक्तों, चलो आइए एक सुंदर सा भजन गुनगुनाते हैं और उसका स्मरण करेंगे।
से लो न लगाई काहे, राम से लो न लगाई। बिरथा उम्र गवाई तूने, बिरथा उम्र गवाई, राम से लो न लगाई काहे, राम से लो न लगाई। राम से लो न लगाई काहे, राम से लो न लगाई। रोग भोग का बस जीवन जीना, राम भजन सत्संग